हेलो गुड इवनिंग फ्रेंड्स। ये सर हमारे पास में आए थे नेक पेन को लेकर के, और जब आए थे तो इनकी नेक एकदम स्टिफ थी, घूम भी नहीं रही थी, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम में थे। एमआरआई के लिए फिर हमने रेफ़र किया था, तो इन्होंने एमआरआई कराया था। एमआरआई में जो हमारे कर्वेचर है उसकी प्रॉब्लम थी और मस्कुलर स्पाज़ बहुत ज़्यादा था। इनिशियल फेज़ में बहुत ज़्यादा पेन में थे, लेकिन आप धीरे धीरे करते करते काफ़ी बेटर हो गए और आज इनका लास्ट सेशन है, ये जा रहे हैं हमारे यहाँ से अभी। तो इसलिए हम सर का फीडबैक एक वीडियो बनाना चाह रहे थे, और वी विल डू द कैरोप्रैक्टिस एडजस्टमेंट टुडे आल्सो एंड वी विल रिकॉर्ड द फीडबैक। अभी सर आपसे हम जानना चाहते थे क्या प्रॉब्लम आपको हो गई थी, कैसे कैसे हमारे पास आए थे। थोड़ा एक्चुअली मेरा वर्क फ्रॉम होम चल रहा था 1.5 ईयर से, तो बैठे बैठे जो है मसल्स बिल्कुल स्टिफ हो गई थी और थोड़ा एक्सरसाइजेस की वजह से मेरे सर्वाइकल भी हो गए थे, गर्दन काफ़ी पेन आ रहा था और डिजीनेस टाइप की लग रही थी मुझे। तो फिर मैंने नेट से सर्च करके आपके पास आया था मैं, तो फिर एक्सरसाइज वगैरह हुई, अभी काफ़ी बेटर हुई है, गर्दन आराम से घूम रही है, कोई बैक पेन काफ़ी हो गया है। पहले मैं बिल्कुल बैठ भी नहीं पाता था, गाड़ी भी नहीं चला पा रहा था, अब काफ़ी अच्छा हो गया, 95% बेटर इम्प्रूवमेंट आ गई। ठीक है, कोई पेन किलर हमने दी हो या स्टेरॉइड आपको दी हो? कोई मेडिसिन नहीं दी, बिना मेडिसिन के काम किया। तो ये एक नया कॉन्सेप्ट जो हम लेकर के आए हैं कि हम बिना मेडिसिन के काम कर रहे हैं। आपको कैसा लगा और बाकी लोगों को क्या मैसेज देना चाहेंगे जो लोग सर्जरी करा रहे हैं या पेन किलर्स खा रहे हैं या बहुत ज़्यादा दवाइयों के चक्कर में पड़ रहे हैं? आप क्या मैसेज लोगों को देना चाहेंगे? जनरली मैंने नोटिस किया है कि जो पेन किलर्स या मेडिसिन वगैरह खाते हैं उससे मिलता है इफेक्टिव, लेकिन वो बहुत कम टाइम के लिए होता है। वो उससे रूट कॉज जो होता है बीमारी का वो ठीक नहीं होता है। सही बात। पेन सही हो जाता है या थोड़ा बहुत इफेक्टिव हो जाएगा, लेकिन फिर वो रीअकर हो जाती है बीमारी वो चीज। तो लेकिन ये जो परमानेंट ट्रीटमेंट जो फिजियोथेरेपी का ट्रीटमेंट है, इससे प्रॉपर रूट कॉज के साथ दिक्कत जो होती है वो सही होती है। थैंक यू सर। आप एक परमिशन चाहते हैं कि वीडियो दूसरे लोगों को दिखा सकते हैं, सोशल मीडिया पे यूज कर सकते हैं? चलिए अभी हम सर का एक एडजस्टमेंट करेंगे नेक का और आपको दिखाएंगे कैसे हम करते हैं। रिलैक्स रिलैक्स, ढीला छोड़िए, एकदम ढीला, एक लंबी सांस छोड़िएगा, बस। रिलैक्स, एक लंबी सांस छोड़िए, लंबी सांस छोड़िए, लंबी सांस छोड़िए, एक लंबी सांस छोड़िएगा, लंबी सांस छोड़िए। अभी पोस्ट ट्रीटमेंट सर कैसा लग रहा है वो बताइए। अभी थोड़ी बहुत जो स्टिफनेस थी अभी मुझे लग रही थी वो अभी काफ़ी बेटर हुआ है, इसके बाद वो भी ठीक हो गई। चलिए बाकी लोगों को रेफर करिए हमारे पास में। जी श्योर। थैंक यू सर।